तोमर साहब ने कहा कि हमने 2008 से आंदोलन चला रहे हैं। सच बात है, आज जब कोई क्षत्रिय आगे बढ़ता है तो ब्राह्मण उसका पैर खींचता है, ब्राह्मण आगे बढ़ता है तो क्षत्रिय उसका पैर खींचता है। आपको एकता दिखानी पड़ेगी। नेता आज आपके साथ कोई खड़ा नहीं है। देश भर में यूजीसी के खिलाफ अब आवाज तेज उठने लगी है। इसको लेकर ग्वालियर के इंद्रप्रस्थ गार्डन में स्पोर्ट्स संगठन द्वारा यूजीसी के विरोध में एक सामाजिक संगोष्ठी आयोजित की गई। कार्यक्रम में मुख्य वक्ता के रूप में S4 के संस्थापक एवं शंभवी पीठ के पीठाधीश्वर आनंद स्वरूप महाराज उपस्थित रहे। उन्होंने यूजीसी कानून को तत्काल वापस लेने की मांग करते हुए कहा कि सामान्य वर्ग को अपने अधिकारों के लिए एकजुट होना होगा और वैकल्पिक राजनीतिक सोच पर भी विचार करना चाहिए, ताकि उन्होंने विभिन्न राजनीतिक दलों पर सामान्य वर्ग की अनदेखी का आरोप भी लगाया और चेतावनी दी कि मांगे पूरी न होने पर व्यापक आंदोलन किया जाएगा। साथ ही 8 मार्च को दिल्ली में प्रस्तावित आंदोलन में बड़ी संख्या में शामिल होने का आह्वान किया। कार्यक्रम में विभिन्न सामाजिक संगठनों के पदाधिकारी और कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद रहे। यूजीसी किस प्रकार से रोल बैक होगी, जिस प्रकार से आतंकवादी कानून ला करके हिंदू समाज को बांटने के लिए इस धनानंद मोदी ने कोशिश किया है। हम तो आचार्य चाणक्य के वंशज हैं। हो सकता है कि आचार्य चाणक्य की आत्मा मेरे में आ गई हो और धनानंद की आत्मा नरेंद्र मोदी में आ गई हो। तो मैं चाहता हूं कि इस जन सहयोग से इस धनानंद की सत्ता का रोल बैक हो या तो यूजीसी रोल बैक हो। और यूजीसी रोल बैक, चूंकि नरेंद्र मोदी जितने जिद्दी हैं उतना ही जिद्दी सवर्ण समाज भी है। आप जानते होंगे, हमारा पराक्रमी इतिहास भी जानते होंगे। तो वही लेकर के संदेश आया हूं आमंत्रण करने की 8 मार्च को रामलीला मैदान में दिन में 12 बजे एक महा आंदोलन का आह्वान किया गया है। वो जगह जगह आमंत्रण सभाएं और आमंत्रण सम्मेलन हो रहे हैं हमारे। उसी आमंत्रण सम्मेलन का हिस्सा इस चंबल की धरती ग्वालियर पर आज संपन्न हुआ है। हम लोगों ने ये मांग रखी है कि या तो आप इसको रोल बैक करिए, नहीं तो हम 8 मार्च को रामलीला मैदान और पूरे दिल्ली को ऐसा जाम करेंगे कि पूरे देश ने इतना बड़ा आंदोलन देखा नहीं होगा।